ठीक है, मैंने कितना पे किया है? 7,950 MRP है, थोड़ा लेकिन डिस्काउंट देने का मतलब ये नहीं है कि डैमेज करके दे दो। पैसा दिया है भाई, खैरात में थोड़ी लिया है। ये यहाँ पे थोड़ा जूम करने दीजिए। ये हम दिखाते हैं ना, रुकिए। ठीक है। ठीक है, ठीक है। ये यहाँ पे स्क्रैचेस, डैमेज हो गया है। डैमेज। अभी घर पे और क्या समझेंगे, चोर बाजार से मंगाया है अमेजोन। चलिए, चलिए अब लॉक देखते हैं। लॉक। देखिए अभी ये 00 पे सेट है, इसका मतलब हम इसको अनलॉक कर सकते हैं। अभी 00 कोड इसका सेट किया है। देखिए चकाचक। 1 सेकेंड, देखिए इसको ऐसे लगाया। अगर हम यहाँ पे 1 या कोई दूसरा नंबर डालेंगे तो ओपन नहीं होगा। जैसे 0 को घुमाया, ये रहा चौका। अंदर मेन स्पेस अंदर का दिखना चाहिए। वीडियो मतलब इतना खराब नहीं है। नहीं नहीं नहीं। ये अंदर का स्पेस है। देखिए अंदर का स्पेस है, थोड़ा अंदर लो ना, देखने दो। देखिए ये दिया है आपके लगेज को फिट करने के लिए। आप यहाँ पर तक लगेज भरेंगे तो इसे ऐसे फिक्स कर सकते हैं ताकि आपका लगेज सेफ रहे। तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। ये देखिए फिनिशिंग दिया है, स्काई बैग्स ब्रांडेड लिखा हुआ है। ये सब जो स्काई बैग। और ये देख सकते हैं अंदर का एरिया है। देखिए हैंडलर, देखिए अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप खुद फिट कर सकते हैं। ये एक अच्छा फीचर है। और इसका वारंटी 5 साल दिया है बैग का। सही है ना भाई? हाँ, 5 साल बहुत है। 5 साल इंटरनेशनल वारंटी। और एक कंपार्टमेंट यहाँ पे है। ठीक है, ठीक है। आप यहाँ पे कुछ भी रख सकते बाहर हैं। से एक्सपेंड भी कर सकते हैं। एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पे इसको इतना स्पेस रहेगा। अगर आप कुछ ज़्यादा रख रहे हैं तो उसके लिए एक ऑप्शन दिया है। देखिए इधर भी सेफ गार्ड दिया है। अगर एक्सटेंड करना चाहते हैं तो कंप्लीट एक्सटेंड है। देखिए इतना एक्सटेंड हो गया अभी आपका बैग। यही लिखा हुआ है 33% मुझे तो एक्सपेंड। नजर नहीं आ रहा 33% यहाँ। 33 बोले तो कितना भाई? इतना तो आना चाहिए। 33, अगर इसको अगर आप 100 कंसिडर करते हैं तो ये शायद 33 हो। क्या 33 है भाई? 30, आँख खोलो भाई। 60, 90, ऑलमोस्ट 33। चलो अच्छा, देखिए और एक कंपार्टमेंट दिया है। ये यहाँ पे बाहर आप का टूथपेस्ट, कंपार्टमेंट है। शेविंग क्रीम कुछ भी रख सकते हैं। और ये पूरा अंदर में यहाँ तक एक्सपेंड होता है। पूरा अंदर यहाँ तक स्पेस है। ओह, इसमें और एक इधर बढ़िया इधर चीज़ है भी भाई। देखिए एग्जांपल, अभी आपका कुछ एयरपोर्ट में बोर्डिंग वगैरह का स्टिक ये वो लगाते हैं ना, यहाँ पे लगा सकते हैं। हाँ हाँ, नहीं आगे तो में चिपकाने की जरूरत नहीं हर पड़ेगा। फेरा दिक्कत होती है, जैसे कि यहाँ लगा देते हैं। देखिए ये मॉडल बढ़िया है। ये फुटलूज। हैंडलिंग भी अच्छा है। नीचे नीचे उतारिए। देखिए आप इसको लॉक भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी नीचे ले रहा हूँ। देखिए लॉक, लॉक हो गया। जैसे बटन दबाया अनलॉक। ये देखिए गार्ड दिया है। अगर आप किसी वस्तु पे चला रहे हैं तो ये आपको हेल्प करेगा। जैसे रोड पे कोई हम्स आ गया स्क्रैच प्रूफ। तो बैलेंस करेगा। और आपका सूटकेस भी ये डैमेज जो नहीं करेगा। मेन पॉलिस्टर कपड़ा है उसको डैमेज नहीं करेगा। स्क्रैच प्रूफ है। देखिए अगर पानी पड़ेगा तो भी कुछ नहीं होगा। फिर तो हाँ। पानी ले। ये थोड़ा काम आता है। 4 साइड पे दिया है, देखिए। साइड्स में दिया है, स्क्रैच लगने से बचाएगा। देखिए इधर इधर। यहाँ भी दिया है। प्रोडक्ट का क्वालिटी तो एक नंबर है, ज़बरदस्त है।
कोई शिकायत नहीं है हमें। अभी देखते हैं इसको चला के कैसे चलता है। बस बस। देखिए बड़ी आसानी से आप बहुत सारा वेट लिफ्ट कर सकते हैं। ये 360 डिग्री, ठीक है, देखिए ये 360 डिग्री घूमता है, बहुत अच्छा है। देखिए शक्तिमान। इसको आप लॉक भी कर सकते हैं। अभी हम इसको कपड़े के ऊपर चलाते हैं। देखिए बिल्कुल कपड़े में थोड़ा भी फर्क नहीं आता। वारंटी कार्ड कहाँ है सर? हम दिखा रहे हैं। वारंटी कैमरा ये कौन है? कहाँ वही दिख रहा है? अरे भाई इधर ही आओ। ये एक यहाँ गैप दिया हुआ है, यहाँ भी आप कुछ रख सकते हैं। ये भी स्पेस कुछ भी अपना socks वगैरह। यहाँ तक स्पेस है। और इस साइड में यहाँ पकड़ने के लिए दिया हुआ है। हम इसको ये आप ऐसे जा सकते हैं। और इसका साइज 68 सेंटीमीटर है। ये जो हाइट है ये 68 सेंटीमीटर है। देखिए इसके साथ आपको मिलता है वारंटी कार्ड आपको 5 साल का वारंटी। 5 साल का वारंटी है। ये इंटरनेशनल, ये वर्ल्ड वाइड वारंटी है, ये बहुत अच्छी बात है। देखिए आप अभी अमेरिका में है, दुबई में है, कहीं पे भी आपका कुछ इशू हो गया तो जो भी इसके अंडर आता है आपको इसका क्लेम मिल जाएगा। अगर फिक्स नहीं हो तो रिप्लेस हो जाएगा। और इसके ये साथ साथ आपको अमेरिकन टूरिस्टर में 3 साल का वारंटी दे रहा था, यहाँ 5 साल का है। देखिए नंबर देता है, वो भी 24/7। अगर रात के 12 को भी कुछ हो गया तो आप कॉल कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है। देखिए इसके साथ और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, अगर आप पासवर्ड रख के भूल गए तो लॉकिंग सिस्टम को आप रीसेट कर सकते हैं। हम अगली वीडियो में दिखाएंगे कैसे लॉक अनलॉक करना है अगर लॉक हो गया तो। कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सब्सक्राइब कीजिए।